हेलो दोस्तों, देखिए ये जो गाड़ी का वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों, ये जो स्प्लेंडर है इसका जो है दोस्तों शॉकर में एक साउंड आ रहा, थोड़ा सा ऐसे ही यानी अच्छे रास्ते से चलता है तभी जो है मतलब जो है अच्छे रास्ता पे चलता फिर भी जो है साउंड कर रहा है ये शॉकर में। तो ये क्यों है दोस्तों, थोड़ा बहुत आपको बता देते हैं। यहाँ पर ऐसे दोस्तों शॉकर जो है वो ऊपर नीचे होता है तभी जो साउंड करता है जब ये गाड़ी चलता है तो उस टाइम, क्योंकि दोस्तों इस जो है देखिए दोस्तों कैसे साउंड आ रहा है। देख लिया ना दोस्तों साउंड कैसा हो रहा है दोस्तों। हैंडल पकड़ के दोस्तों दाब रहा हूँ तो इस शॉकर से जो लेफ्ट राइट साइड का नहीं बाएं तरफ का जो है शॉकर जो है लेफ्ट साइड का जो कहता है वो उस वाले में जो है साउंड आ रहा है, वो और राइट वाला जो है वो सही है। तो ये ऐसा साउंड क्यों आ रहा है दोस्तों, इसमें साउंड इसीलिए आ रहा है दोस्तों, इस शॉकर रॉड को जो दोस्तों रिपेयर किया है दोस्तों, मतलब ऊपर नीचे किया है। यहाँ पर देखिए शॉकर का ऊपर में देखने से ही आपको पता चल जाएगा कि हाँ इसको रिपेयर कैसे किया गया है। शॉकर जो है दोस्तों स्क्रैच पड़ जाता है ऑयल सील चलते दोस्तों, तब जो है उसको ऊपर नीचे किया जाता है। तो ऐसे ही किया गया होगा, इसी से मिस्टेक है इसलिए दोस्तों। तो हम आपको दिखा देते हैं इस बटन को, वो जो है राइट साइड का जो है नीचे नहीं आ रहा, और ये देखिए और नहीं आएगा, और ये जो दोस्तों ये नीचे ऑटोमेटिकली आ रहा है। इतना नीचे नहीं आना चाहिए क्योंकि इसका जो बूस्ट जो है ऑयल पम्प जो है, इसके अंदर एक पम्प होता है, पम्प जो ऑयल का जो है काम करता है, कंप्रेसर बनाता है, वो जो है वो वाला उसका ये रॉड में नीचे लगा हुआ रहता है बूस्ट, वो छूट गया है इसीलिए। तो वो क्यों छूटा है दोस्तों, वो इसीलिए निकल गया दोस्तों। उसको अच्छे से जो है रिपीट यानी अच्छे से इसको ब्लॉक नहीं किया इसीलिए। तो क्या कैसे बूस्ट रहता है दोस्तों वो भी आपको डिटेल में समझाऊंगा, तो आप लोग मेरे साथ बने रहिए इस वीडियो में दोस्तों। इस बटन में देखिए, इस बटन के अंदर जो है पम्प रह गया है, तो हम इसको भी निकालेंगे। पहले ऑयल निकाल लेते हैं। देखिए दोस्तों इसका अंदर बोल्ट लगा हुआ है फिर भी जो है नीचे निकल गया है। ये क्यों, आप अगर अच्छे नॉलेज वाला है तो समझ गए हैं क्यों निकला है। तो वो अभी हम आपको डिटेल्स में दिखाएंगे कि क्या हाँ इसका कमी था इसलिए ऐसा हो रहा था साउंड। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों पंप अंदर घुसा हुआ है, तो हम बटन को रखते हैं। यहाँ पर जो है वो वाला पंप वाला बूस्ट जो है वो रहता है। तो वो कैसा दूसरा में रॉड को लाकर दिखाएंगे आपको। तो ऐसे ही यहाँ पर वो वाला बूस्ट रहता था, तो वो वाला बूस्ट जो है इस बाहर साइड को जो है थोड़ा हथौड़ी से मार के उसको मतलब गार्ड यानी ब्लॉक कर देता था, तो करना चाहिए था। लेकिन वो लेद वाला जिसने किया है दोस्तों वो अच्छे से ब्लॉक नहीं किया, इसीलिए ये जो है निकल गया है। चलिए दोस्तों हम दिखाएंगे क्या इसमें प्रोसेस क्या खराबी है। इसको पलट गया है, पलटा हुआ गया, यहाँ पर जो है स्क्रैच पड़ गया था, ऑयल सील रुक नहीं रहा था इसीलिए ऐसा किया होगा, ऊपर नीचे किया है रॉड को। तो अभी जो है ऐसा किया, लेकिन ये थोड़ा कम ही रह गया इसीलिए दोस्तों ऐसा साउंड हो रहा था दोस्तों। यहाँ पर बूस्ट निकल गया इसीलिए। तो चलिए हम दूसरा रॉड को लेकर आए हैं, ये दूसरा गाड़ी का है। यहाँ पर देखिए ये वाला बूस्ट कैसे इसको ब्लॉक करके रखा है, ये निकलेगा नहीं। यहाँ पर देखिए एक रबर भी रहता है, वो सारे जो है
निकल गया है, इसीलिए ऐसा साउंड कर रहा था। ये जो बूस्ट जो है अच्छे से जो है वर्क नहीं कर रहा था, क्योंकि वहाँ पर रुका हुआ नहीं था, इसीलिए ऐसा साउंड हो रहा था। दोस्तों ये वाला बूस्ट जो है ये निकलेगा नहीं, क्योंकि इसको अच्छे से जो है ब्लॉक कर दिया है। यहाँ पर देखिए, इस बाहर साइड देखिए दोस्तों, इसको ब्लॉक किया गया नहीं था, क्योंकि हथौड़ी से मार के थोड़ा ये सबसे बाहर साइड जो है, जैसे कोई चीज़ पकड़ेगा वैसे ही बूस्ट को जो है थोड़ा रॉड का सर पीट के उल्टाने से ही ब्लॉक हो जाता है। तो सर ऐसा दोस्तों नहीं किया गया है, इसीलिए दोस्तों ये बूस्ट का काम नहीं कर रहा था, इसी लिए साउंड हो रहा था। यहाँ पर देखिए, कोई कुछ मेरे हाथ में मेरा उंगली जो है नहीं पकड़ रहा, क्योंकि इसको थोड़ा हथौड़ी से ऐसे मार के उल्टाना चाहिए था, तभी जो इसका इस तरह ब्लॉक हो जाता है। इस तरह बूस्ट जो है उसमें ब्लॉक हो जाएगा, तब जो है ये ऐसा नहीं निकलेगा और कोई सा भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर कीजिए दोस्तों। थैंक यू दोस्तों, मैं यहीं से ख़त्म करता हूँ। आप फिटिंग का वीडियो नहीं दिखाएंगे, क्योंकि बहुत लंबा हो जा रहा है वीडियो। तो आप अगर फिटिंग का वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, तो आपके लिए नेक्स्ट टाइम वीडियो में वॉल फिटिंग कैसे खोलते हैं, कैसे फिटिंग का सारे चीज़ हम बता देंगे। ये वाला बूस्ट जो है दोस्तों बटन से निकल लिए हैं दोस्तों। ये वाला बूस्ट जो है रॉड का अंदर रहता था मेरा हाथ में, और ये पाम है दोस्तों। ये तो आप लोगों को जो